क्या क्या करना पड़ता है यार लड़कियों को ब्यूटी के नाम पर। तो ये एन हैथवे हॉलीवुड एक्ट्रेस है जिन्होंने ये वीडियो में बताया कि वो प्लम कैसे करती है अपने लिप्स को। एक बॉबी पिन लेना है, तो मैंने सोचा ट्राई करके देख लेती हूँ इसमें क्या ही जा रहा है। तो मैंने एक बॉबी पिन ले ली, उसके बाद मैंने ऐसे लिप्स पर किया जैसे वीडियो में था। अब मुझे लग तो नहीं रहा है कि इसमें कुछ होने वाला है, क्योंकि ऐसे करने से क्या ही हो जाएगा, कोई प्लम तो मुझे नहीं लग रहा होगा। फिर भी मैंने इसे 5 मिनट तक किया। मैंने लोअर लिप पर भी करा। आपको इसे ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना है, लेकिन जब मैंने देखा तो पता नहीं क्यों मुझे तो लग रहा था यार थोड़ा कि प्लम्पी हो गए हैं लिप्स। आप मुझे बताओ देख के कि आपको लग रहा है या फिर नहीं। लेकिन रोज़ रोज़ ये कौन